अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राहत और आप देख रहे हैं राहत टेक्निकल हब। दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर नाकाजिमा AX150। दोस्तों, इसका प्रॉब्लम है जब हम टाइपिंग करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, ये देखिए, हमने एक दफ़ा प्रेस किए तो यहाँ पे दो दफ़ा टाइप होता है। ये देखिए, एक डिजिट दो दफ़ा टाइप होता है। ये देखिए, हमने एक दफ़ा प्रेस किए, यहाँ पे दो दफ़ा टाइप हुआ है। ठीक है दोस्तों, बाकी भी अगर हम एक डिजिट एक दफ़ा प्रेस करेंगे तो वो दो दफ़ा टाइप हो जाता है। ठीक है दोस्तों, इसका पैनल का प्रॉब्लम है। ये जो पैनल है इसका प्रॉब्लम है। इसको सॉल्व कैसे करेंगे, इसको क्लियर कैसे करेंगे, तो चलिए जी स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, इसका जो कवर है ये ओपन करना है। यहाँ पे ये स्क्रू ओपन करना है, यहाँ पे ये वाला स्क्रू ओपन करना है। दोस्तों, इसका जो ऊपर वाला कवर था वो हमने खोल दिए। अभी ये पैनल हमने खोलना है। उसके लिए ये स्क्रू खोलना है। तीन स्क्रू यहाँ पे लगे हुए हैं। वो स्क्रू खोल के यहाँ पे ये जो कनेक्टर है, ये दो कनेक्टर, इसको निकालना है। अब यहाँ पे इसको लॉक लगे हुए हैं। दोस्तों, पैनल हमारा बाहर आ गया है। ये एक स्क्रू खोलना है। बाकी इसके लॉक लगे हुए, ये ब्लैक कलर के लॉक है, ये वाले। ये देखिए, ये छोटे छोटे लॉक हैं। ये स्टेप बाय स्टेप पूरे खोलने। ठीक है दोस्तों, पैनल हमारा खुल गया। अब ये जो पैड है पैनल का, ये इम्पोर्टेंट है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो डस्ट गया हुआ है, यही इसका मेन प्रॉब्लम है। इसमें जो कीज़ हमारे साथ काम नहीं करते थे, वो इसी की वजह से, ये जो पैनल है इसका, इसको अभी हमने क्लीन करना है प्रॉपर तरीके से और फिर उसको दोबारा लगाएंगे। एक ब्रश लेना है, उस ब्रश के ज़रिए से इसको पहले इसको साफ़ करना है, क्योंकि इसके अंदर बहुत डस्ट है। अभी इसको साफ़ करना है सॉफ्ट कपड़े के साथ। दोस्तों, इसके जो अंदर वाले बटन है यहाँ पे जो बने हुए हैं, इसको भी अंदर से भी साफ़ करना है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे इसको इस तरह साफ़ करना बहुत इम्पोर्टेंट है।
दोस्तों पैनल को सही तरीके से साफ़ करके इसको दोबारा बिठा देना है। ठीक है दोस्तों, ये जो इसका कवर है ये भी इसके ऊपर बिठा देना है। ठीक है दोस्तों, इसके लॉक है, ये बहुत इजीली बैठ जाता है। सिर्फ यहाँ पे एक स्क्रू लगा देना है। यहाँ पे जो स्क्रू खोला था वही स्क्रू लगाना है, छोटा वाला, बड़ा स्क्रू नहीं लगाना। ठीक है दोस्तों, पैनल अभी दोबारा बिठाएंगे इसको। दोस्तों अभी पैनल को बिठा देना है। ये 2 कनेक्टर है, ये भी लगा देना है। दोस्तों पैनल के कनेक्टर लग गए हैं। अभी जो इसका ऊपर वाला कवर है वो लगा देना है, उसके बाद चेक करना है। अच्छा दोस्तों, इसके कवर वगैरह बंद कर दिए हमने। अभी इसको ऑन करते हैं, उसको चेक करते हैं। ठीक है दोस्तों, प्रिंटर हमारा रेडी हो गया। जो टाइपिंग का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया। अगर वीडियो पसंद आए हो तो लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।